फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल इंडियन फूड एंड ब्यूटी और मेरा नाम है अंजलि। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी जो है इंस्टेंटली मावा यानी इंस्टेंटली खोया की रेसिपी है, जो कि इजी एंड क्विक, वो भी 3 से 4 मिनट में बनने वाला रेसिपी है। जो मावा है वो रेगुलरली जो है हर मिठाई में इम्पॉर्टेंट रोल निभाता है, जैसे कि नारियल का लड्डू हो या फिर मावे की कई तरह की मिठाइयाँ आती हैं। एज़ यू नो कि बहुत सारी मिठाइयाँ होती हैं जिसमें मावा पड़ता है, लेकिन मावा हम बहुत ही इजीली घर में, वो भी 3 से 4 मिनट में हम बना लेते हैं। तो इससे बढ़िया क्या बात होगी। और आपको अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं माइक्रोवेव में बनाना सिखाऊंगी आपको, और वो भी बहुत ही जल्दी। और यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप मैंने दूध लिया है, फुल फैट दूध है ये। और मैंने 1 चम्मच घी लिया है, यानी कि देसी घी। और यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर लिया है। मिल्क पाउडर जो है आप कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे इस ब्रांड नेस्ले एवरीडे का लिया है, आप कोई से भी ब्रांड का ले सकते हैं। मिल्क पाउडर लेना है, और मिल्क पाउडर फ्रेंड्स मीठा होता है, एज़ यू नो। और यहाँ पे जो है मैंने मेजरिंग कप्स आते हैं वो लिया है, ताकि मेज़रमेंट में कोई गड़बड़ ना हो। अगर आपको पास मेजरिंग कप नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको मेज़र बता रही हूँ, आप उस हिसाब से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना और उसकी मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग ही आप करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम माइक्रोवेव में बनाने जा रहे हैं इंस्टेंटली मावा, वो भी लगभग 3 से 4 मिनट में। तो यहाँ पे उसके लिए मैंने सबसे पहले 1 चम्मच घी ले लिया है, देसी घी 1 चम्मच। और बिल्कुल रेगुलर स्पून जो होता है उसी स्पून से हमने लिया है, ये 1 टेबल स्पून है, इसे लिया था मैंने। और इसमें मैंने 1 चौथाई कप दूध लिया है, फुल फैट दूध है, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। और इसमें हम मिल्क पाउडर भी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, ये मावा जो है हम सब्जी में भी ऐड कर सकते हैं, मिठाइयों में भी ऐड कर सकते हैं। सब्जी में क्या है, थोड़ा सा मिल्क पाउडर मीठा है, तो सब्जी आपने कभी रेस्टोरेंट्स वगैरह में ये वहाँ पे थोड़ा खट्टा, वहाँ पे थोड़ा नमकीन और मीठा हल्का सा टेस्ट होता है, तो बैलेंस हो जाएगा। अगर आप ये मावा अगर सब्जी शाही पनीर वगैरह में ऐड करें तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। मिठाइयों में तो करना ही करना है यूज़, लेकिन हम सब्जी में भी ऐड कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हमें सब्जी में ऐड नहीं कर सकते, क्योंकि मिल्क पाउडर थोड़ा सा मीठा होता है, इतना भी मीठा नहीं होता, तो हम सब्जी में ऐड कर सकते हैं ईजीली वे में। और क्योंकि हमारा सब्जी में नमक होता है तो अच्छा टेस्ट आएगा, आप ऐड कर सकते हैं ये मावे को। मिठाइयों में तो हम करेंगे ही, और मिठाइयों के मैंने ऑप्शंस आपको बता दिए हैं। होली पे गुजिया की बनाते हैं अपन होली पे, तो हम इस तरह से मावा वो इस्तेमाल कर सकते हैं जल्दी से। और बहुत सी मिठाइयाँ हैं उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप मिक्स कर लें अच्छे से। और अब हम माइक्रोवेव में माइक्रो करने जाएंगे। तो आप पहले अच्छे से मिक्स कर लें अच्छे तरीके से, गुठली नहीं रहनी चाहिए, सबसे बड़ी बात। आप ये छोटे छोटे पॉइंट्स का ध्यान रखें। और जो सूखा है वो सारा पूरा अच्छे तरीके से सब मिक्स होना चाहिए, बिल्कुल एकदम फाइन कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल फाइन कंसिस्टेंसी कर ली है, आप देख सकते हैं। और इसके बाद अब हम माइक्रो करने जाएंगे। इनका माइक्रोवेव है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और मैं ज़रूर माइक्रोवेव क्लीनिंग की भी वीडियो बनाऊंगी। बट यहाँ फ़िलहाल हम मावा बनाने जा रहे हैं, तो मावा पे कॉन्सेंट्रेट करते हैं। यहाँ पे जो मावा है वो हमने बीच में सेंटर में रख दिया है, और यहाँ पे हम लगभग 3 से 4 मिनट के लिए माइक्रो करेंगे। ध्यान दीजिए, मैं यहाँ पर सिर्फ 4 मिनट माइक्रो करूँगी। और अगर आपका माइक्रोवेव हाई वोल्टेज में है तो आप प्लीज़ 3 मिनट्स में करें, वरना मावा जल सकता है। और अगर आपका वोल्टेज ठीक लेता है तो आप 4 मिनट्स में करें, क्योंकि कभी कभी क्या होता है वोल्टेज पे डिपेंड करता है, कभी कभी 2 मिनट्स में रेडी हो जाता है, कभी 3 मिनट्स में, कभी 4 मिनट्स में। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, और बीच बीच में आप स्टॉप करके चेक करते रहें कि मावा जले नहीं और अच्छे से तैयार हो जाए। और ज़्यादा आप बिल्कुल ना पकाएं, बिल्कुल कुक ना करें ज़्यादा, क्योंकि फ्रेंड्स इसका एक रीज़न है कि मावा जो है जल सकता है माइक्रोवेव में अगर हम ओवर कुक करें तो। फ्रेंड्स, जब मावा जो है नरम रहता है जब गर्म होता है तो, और जैसे ही ठंडा होगा वो सख्त हो जाएगा। तो आप जब नरम पड़ता है तो आप ये ना समझें कि अभी हमें और कुक करना है, तो ओवर कुक ना कर लें, ओवर कुक करने से जल जाएगा। और आप थोड़ा सा ठंडा कर लें, उस वक्त देखें सख्त हो गया तो उसका मतलब मावा रेडी है, तो आप ओवर कुक ना करें, इस चीज़ का ध्यान रखें। आप नरम पड़े तो आप ये ना समझें कि हमें और कुक करना है, तो ऐसा ना करें। और फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है टाइम बिल्कुल फिनिश होने वाला है, और तब हम माइक्रोवेव से निकाल लेंगे। तो उम्मीद है आपको ये छोटी छोटी टिप्स जो है पसंद आई होंगी।
और अगर हम ध्यान दें छोटे छोटे टिप्स पे तो बहुत ही ईजिली वे में हम इंस्टेंटली मावा तैयार कर लेंगे और इससे हमारा मावा जो है जलेगा भी नहीं, आप ध्यान रखें। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मावा बिल्कुल रेडी हो चुका है। देख लीजिए कितना ईजी वे में छूटता जा रहा है और ये बिल्कुल परफेक्ट और करेक्टली वे में रेडी हो चुका है मावा। बिल्कुल एग्जैक्टली आप ऐसी सिचुएशन पे बंद कर दें माइक्रोवेव बंद करने के बाद आप देख सकते हैं मावा हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है और ये ठंडा भी हो गया है लगभग, थोड़ा सा कोसा है। और जब आप बिल्कुल ठंडा कर लेंगे नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाएगा तो बिल्कुल ही सख्त हो जाएगा, जैसे कि बाज़ार में मार्केट में मावा होता है बिल्कुल वैसा रेडी हो जाएगा। आप खुद देख सकते हैं किस तरह का है और ये थोड़ा थोड़ा टाइट भी हो चुका है, आप देख सकते हैं। और इस तरीके से हमने मावा रेडी कर लिया है। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा। मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें और जितना हो सके सोशल साइट पर शेयर करें, व्हाट्सअप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, ताकि सभी इस तरह की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और बहुत ही इजी एंड क्विक है और सबके काम आने वाली रेसिपी है ये। और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। रेड कलर का बटन होगा, आप उसे क्लिक कर लें ताकि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आप नई वीडियो साथ अपडेट होते रहोगे तो नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करें। ओके फ्रेंड्स, और मुझे बताएं कमेंट करके कि आपको कैसा लगा मुझे आपके के लिए, और मुझे इसी तरीके से मोटिवेशन मिलता है। आप लाइक करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आपको इस तरीके से रेसिपीज़ बहुत पसंद आ रही हैं। तो मैं और अगर आप मुझे और मोटिवेट कर रहे हैं लाइक करके, कमेंट करके अच्छे तो मैं इसी तरीके से और भी बहुत अच्छी रेसिपीज़ लाऊंगी आपके लिए और मैं बहुत अच्छी इजी एंड क्विकली लाऊंगी। और अगर आप कोई रिक्वेस्टेड वीडियो कराना चाहते हैं या फिर आपको कुछ पूछना हो तो आप मैं उस तरह की वो रेसिपीज़ आपके लिए ज़रूर पूरी करूँगी, आपकी रिक्वेस्ट। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय, सी यू सून इन द नेक्स्ट वीडियो।